अध्याय 19 शब्द भंडार। भाषा प्रयोग की कुशलता प्राप्त करने के लिए विविध प्रकार के शब्दों का ज्ञान अति आवश्यक है। इस अध्याय में विविध प्रकार के शब्दों का ज्ञान कराया गया है। पर्यायवाची शब्द। पर्याय का अर्थ है बदले में आने वाला। ऐसे शब्द जो एक दूसरे के बदले प्रयोग में आकर समान अर्थ देते हैं पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। यहाँ कुछ पर्यायवाची शब्द दिए जा रहे हैं। इन्हें याद करके अपना शब्द ज्ञान बढ़ाइए। अमृत, अमीय, सुधा, पीयूष, मधु, सुरभोग। अहंकार, दंभ, दर्भ, घमंड, अभिमान। अतिथि, पाहुना, मेहमान, आगंतुक, अभ्यागत। ईश्वर, प्रभु, भगवान, जगदीश, परमात्मा, जगन्नाथ, दीनबंधु। कपड़ा, वस्त्र, चीर, पट, अंबर, वसन। किरण, रश्मि, कर, अंशु, मयूख, ज्योति, प्रभा। कोयल, श्यामा, पंचमा, कोकिला, पिक, वनप्रिया, परभृत। घर, भवन, आवास, आलय, गृह, शाला, धाम, निकेतन। दुर्गा, कल्याणी, कामाक्षी, चंडी, महागौरी, अभया, काली, चंडिका। देवता, देव, सुर, वसु, सुमना, निर्जर, असुरादि। नदी, तटिनी, प्रवाहिनी, शैवालिनी, सरिता, महिला। नारी, वनिता, स्त्री, अबला, कामिनी, महिला। पर्वत, पहाड़, भूधर, मेरु, शिखर, नग, नाग, धरणीधर। पृथ्वी, धरती, धरा, धरित्री, क्षमा, धरणी, रत्नगर्भा। पुत्र, सुत, बेटा, लड़का, आत्मज, कुमार। बादल, मेघ, तोयद, वारिद, जलद, घन, जलधर। बिजली, विद्युत, चंचला, तड़ित, सौदामिनी। भौरा, भ्रमर, भृंग, मधुकर, षटपद, भंवर, मधुप। महादेव, शिव, शंकर, कैलाशपति, भूतेश, त्रिपुरारी, त्रिलोचन। राजा, भूप, भूपति, नरेश, नरेंद्र, नरपति, सम्राट, महीपति। रात्रि, निशा, रजनी, तमसा, भामिनी, रात, रैन, विभावरी। गंगा, देवनदी, भागीरथी, मंदाकिनी, ध्रुवनंदा, जानवी, सुरसरिता, वृक्ष, सुरसरिता। वृक्ष, पेड़, विटप, तरु, गाछ, पादप, शाखी, महिरूह। समुद्र, जलधि, पयोधि, वारिधि, अम्बुधि, सागर, सिंधु, नीरनिधि। सांप, नाग, सर्प, व्याल, अहि, विषधर, भुजंग। शरीर, तन, देह, तनु, काया, गात। माता, जननी, मैया, माँ, धात्री, अम्मा। यमुना, कालिंदी, कृष्णा, जमुना, सूर्यसुता, अर्कजा, रविनंदिनी। झंडा, ध्वज, केतु, पताका, ध्वजा, निशान। दिन, दिवस, वार, रोज, वासर। हनुमान, पवन कुमार, अंजनी पुत्र, कपीश्वर, आंजनेय, रामदूत, मारुति। सोना, कंचन, कनक, सुवर्ण, स्वर्ण, हेम, हिरण्य। हाथी, गज, नाग, हस्ती, दंती, करी, कुंजर, गयंध, द्वीप। पति, आर्य, स्वामी, पिया, वल्लभ, भरतार, प्राणप्रिय, खाविंद, सनम। पत्नी, वामा, सहधर्मिणी, दारा, भार्या, वधु, घरवाली, घरनी। विलोम शब्द। जो शब्द परस्पर विपरीत अर्थ प्रकट करें वे आपस में विपरीतार्थक या विलोम शब्द कहलाते हैं। जैसे झूठ का विपरीत अर्थ देने वाला शब्द है सच, अतः सच शब्द झूठ का विलोम शब्द है। यहाँ कुछ प्रचलित विलोम शब्द दिए जा रहे हैं। इनका अभ्यास कर अपना शब्द ज्ञान बढ़ाइए। शब्द विलोम। जाड़ा, गर्मी। तरुण, वृद्ध, विजय, पराजय, दुर्जन, सज्जन, दिन, रात, थोड़ा, ज्यादा, तुच्छ, महान, जोड़, घटाव, पाप, पुण्य, गगन, धरा, खाद्य, अखाद्य, ऊंच, नीच, गुण, दोष। जल, थल, जटिल, सरल, धूप, छांव, चंचल, स्थिर, चोर, साधु, एड़ी, चोटी, चल, अचल, अग्रज, अनुज, प्रकाश, अंधकार, अमीर, गरीब, अमृत, विष, घृणा, प्रेम, चर, अचर, उतार, चढ़ाव, गुप्त, प्रकट, उपकार, अपकार, उपयोगी, अनुपयोगी, उन्नति, अवनति, कनिष्ठ, ज्येष्ठ, कठोर, दयालु, सरस, नीरस, क्रय, वाक्यांश के लिए एक शब्द। वह उपयुक्त संक्षिप्त शब्द जो वाक्यांश अथवा अनेक संबद्ध शब्दों के लिए शीर्षक का कार्य करता है वाक्यांश के लिए एक शब्द कहलाता है। वाक्यांश के लिए एक शब्द का व्यवहार उत्कृष्ट भाषा ज्ञान का प्रमाण माना जाता रहा है।
प्रत्येक भाषा में ऐसे अनेक शब्द होते हैं जिनके लिए एकाधिक शब्दों को प्रयोग किया जाता है। हिंदी में प्रचलित रिपीट हिंदी में प्रयोग प्रचलित ऐसे कुछ शब्द यहाँ दिए जा रहे हैं। इनका अभ्यास कीजिए। वाक्यांश एक शब्द। जीवन भर रहने वाला, आजीवन। जो पहले कभी ना हुआ हो, अभूतपूर्व। जिसका कोई अंत ना हो, अनंत। सब कुछ जानने वाला, सर्वज्ञ। जहां कोई न रहता हो, निर्जन। जिसका कोई आकार ना हो, निराकार। जो बहुत जानता हो, बहुज्ञ। जिसका कोई उद्देश्य ना हो, निरुद्देश्य। जिसमें कोई विकार ना हो, निर्विकार। जिसका कोई दोष ना हो, निर्दोष। जिसमें लज्जा ना हो, निर्लज्ज। जिसमें दया ना हो, निर्दय। जिसके मन में ममता ना हो, निर्मम। कम खाने वाला, मिताहारी। वर्षा न होना, अनावृष्टि। अधिक वर्षा होना, अतिवृष्टि। आंखों के परे, परोक्ष। आंखों के सामने, प्रत्यक्ष। जो नया आया हुआ हो, नवागंतुक। जो नया जन्मा हो, नवजात। जो हाथ से खूब देता है, मुक्त हस्त। जो हृदय में दया रखता है, दयालु। जिसका मन उदार हो, उदार मना। जिसका उदर लंबा हो, लंबोदर, गणेश। जिसके पार न देखा जा सके, अपारदर्शी। जिसके पार देखा जा सके, पारदर्शी। जो धर्माचरण करता है, धर्मात्मा। जो नष्ट होने वाला हो, नश्वर। अनेकार्थी शब्द। कुछ शब्दों के प्रसंगानुसार अनेक अर्थ होते हैं। ऐसे शब्द अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। यहाँ कुछ ऐसे ही प्रमुख शब्द दिए जा रहे हैं। इनका अभ्यास करके अपने शब्द ज्ञान में वृद्धि कीजिए। पक्ष, पंख, तरफ, 2 सप्ताह, सहायक। अक्षर, वर्ण, मोक्ष, ईश्वर, अविनाशी। हंस, प्राण, पक्षी विशेष। चीर, वस्त्र, रेखा, पट्टी, चीरना। तारा, नक्षत्र, आंखों की पुतली। पत्र, पत्ता, चिट्ठी। भव, संसार, उत्पत्ति, शंकर। कुल, सब, वंश, घर, गोत्र। तप, धूप, साधना, गर्मी, अग्नि। घट, घड़ा, हृदय, कक्ष, शरीर। ठाकुर, देवता, स्वामी, ईश्वर, क्षत्रिय। नग, पर्वत, नगीना। भेद, प्रकार, फूट, रहस्य। कनक, सोना, धतूरा, गेहूं। गति, चाल, दशा, मोक्ष। वाणी, जीभ, वचन, स्वर, सरस्वती। एकार्थक प्रतीत होने वाले शब्द। हिंदी भाषा में अनेक ऐसे शब्द हैं जो सामान्यतया समान अर्थ के प्रतीत होते हैं, परंतु उनके गूढ़ार्थ पर दृष्टि डालने से यह स्पष्ट हो जाता है कि उनका प्रयोग पूर्ण रूप से बिना विचारे नहीं किया जाना चाहिए। यहाँ कुछ ऐसे ही एकार्थक प्रतीत होने वाले शब्द दिए जा रहे हैं। इनका अभ्यास कीजिए। कार्य, सामान्य आवश्यक कर्म। कर्तव्य, करणीय कार्यों को करने की जिम्मेदारी। ग्लानि, किए हुए कुकर्म पर पछताना। लज्जा, एक वांछनीय स्वाभाविक गुण। संकोच, किसी कार्य को करने में हिचकिचाना। अधिक, ज्यादा, पर्याप्त, आवश्यकता के अनुसार। असफल, जिसे फल न मिला हो, विफल। निष्फल, व्यर्थ, निरर्थक। उपहास, अपमान के लिए हंसी उड़ाना। परिहास, मनोरंजन के लिए हंसी विनोद करना। स्वतंत्र, स्वाधीन, जिस पर किसी का बंधन न हो। स्वच्छंद, स्वेच्छाचारी, मनमाना आचरण करने वाला। इच्छा, किसी वस्तु के लिए सामान्य इच्छा। अभिलाषा, कोई विशेष इच्छा। अनिवार्य, जिसके बिना कार्य संभव न हो। आवश्यक, जरूरी। कष्ट, सभी प्रकार के दुख। क्लेश, मानसिक दुख। अधर, नीचे का होठ। ओठ, दोनों होठ। घर, परिवार से संबंध रखने वाला स्थान। आवास, रहने से संबंध रखने वाला स्थान। न्याय, सच झूठ का सही सही फैसला। निर्णय, फैसला, चाहे वह सही हो या गलत। शत्रु, प्राण तक ले लेने का इच्छुक। विरोधी, किसी भी विषय को लेकर विवाद रखने वाला। ईर्ष्या, दूसरे की उन्नति देखकर विवाद रखने